है। बाकी खाने पीने की जितनी मर्जी चीज़ें आप दिल क्या करो यार, आज मेरा दिल करे मैं KFC खाऊं। तो यार किधर लैंडिंग करा दी है? मेरा दिल करे मैं KFC खाऊं। इतना अच्छा हो गया मैंने खाया नहीं KFC, खाता हूँ आज। यार यहाँ पे तो नहीं लूट मिलेगी। ओए यार वो बंदा उतर गया उधर। सारी खाली लॉबी है और यहाँ पे उतार दिया। उसने आराम से मजे से उधर लूट कर ली। तो सही है। नंबर 2 उधर गया, वो सही रह गया। नंबर 1 ने काम खराब कर दिया। मुझे डॉक्टर ने मना ना किया होता ना लैंडिंग कराने से, तो मैं फॉलो करके लैंडिंग कर लेता। यार नंबर 2 तुम तो सही उतरे थे, क्या हो गया उधर? यार मत करो ऐसे। हेलमेट ही नहीं मिल रहा। मेरे पास भी ऑटो गन नहीं मिली। मेरा काम बड़ा खराब है। और मुझे पता है क्या चीज नहीं मिली। आई थिंक ये रियल है, जिस तरह है ना? जिस तरह इसने फायर किया। वो एक गाड़ी आई हुई है हमारे पास। अच्छा भाई, हेलो ब्रो, गाड़ी वो भाई पड़ रही है। और तो नहीं है। और है यार, एक बंदा गया। काम की गन होगी। एमओ चाहिए 5 का? हाँ आया। इधर थोड़ा सा बड़ा 35 बुलेट्स ले लो। डायनासोर लेके गया वो। गाड़ी चाहिए यार। Watch out! तो बंदा आ गया इधर, डायनासोर भी आ रहा है। Thank you. तो यार एक्टर है ये तो। इसे किल कर दे, फिनिश कर दे, कंप्लीट। जल्दी कर, इसका दूसरा साथी भी आ गया। किधर है? यार आ गई है। इधर है, पता नहीं इधर है, सामने है। Please recall me.
साला कौन है? पता नहीं। वो Please recall me. डायनासोर वाला आया हुआ है इधर, डायनासोर। बहुत बड़ा पंगा हो गया। तो मेरी गेम में लैग क्यों कर रही है तुम? क्या? वो बैठा है छत पे। भाई छत पे देखो, घर की छत पे देखो, स्नाइपर उठा के बैठा है। वही देख। हाँ करो आराम से। तो रुक के ना, वो अपना सारा अपना कभी अंदर ले जाता है, कभी क्या। एक और बंदा आ रहा कोने पे बंदा। नहीं, वो मैंने गलती मेरी है, मैंने ये समझा कि मैंने पे 3x लगाया। अपनी गाड़ी की चाबी दे। चलो कोई नहीं। मेरी जो भी तेरे को ले चाबी, वो चाबी परेशान किया है। हम उस बंदे को फोन कर, उसको भेजना चाहते हैं। आप लोगों को रिकॉल वगैरह नहीं करना किसी बार? उस्मान भी नीचे फोन कर ले रहा है। तो बंदे ने फोन नहीं चाहता कि मैं तो नंबर पर फोन नहीं चाहता, जिस करके यार वहां का बात है, सब लोग ये चाबी वो चाबी ले जा क्या जब अखीर हुआ के तेरे के अच्छा नहीं किया जाए आपका तुझे अच्छा अंधे क्या है बात तो मैं कुछ परेशानी है कि लेके मेरी चाबी उन्हें चोरी चाह ये नहीं रख कीजिए दोनों मुझे पता गाड़ी खड़ी है कैसे समझ में ऐसा लगते हैं सब कम से कम वो नंबर 2 यार इन्हें वो करवा रिकॉर्ड बंदे को कैसे मोटरसाइकिल तो भी मैं अगर आप सेलेक्ट किस करेगा बुरावी बंदा चुआ चुआ टिकट कीजिए मेरे लिए बहुत वो ना मैं कह रहा अपनी मोटरसाइकिल से चले जाओ ये क्या करें पांच किया बच्चा भी ऐसे नहीं की दे लेकिन यार Please recall me. कभी परेशान की हाँ कभी नहीं मेरे फैसले में सारे घर आपको 8:30 9 बार किताब आई रिकॉर्ड कॉल आप लोगों करवाता हूँ, लूट शूट करो साइबर दोबारा आते हैं। I'm scanning for supplies. I'm recalling a teammate. Thanks. तो जो बंदा नॉक किया था उसका मिल गया मुझे किल शेल। मैं समझा वो जो छत वाला था ना उसका कोई टीममेट है, उसका नहीं है, वो सेपरेट है। I'm scanning for supplies.
Watch out! Watch out! यहाँ पे मैंने एक नॉक किया। ये आपको किल करने के चक्कर में था। Awesome. आओ। Marked a location. यहाँ पे से 6 का स्कोप पड़ा है। आ जाओ। बाइक वाले होता है। Marked a location. इधर एनिमी थे 2 लोग। यार किल से आया। तो उधर ही पकड़ लेना था। अजान बैठ। अरे क्यों मार रहे थे उसे? नंबर 2 के काम अजीब है। ये मुझे अंडी जैसा लग रहा है। यार इधर बंदे थे यार, मिस करा दिया। निकल गया बताओ। चलो
नजर नहीं आ रहा है। वो क्या हो रहा है? इसके ऊपर बैठा हुआ है। वो पता नहीं। हाँ शायद यही है। आगे बंदा। उधर बंदा। पड़ी है उसको। Watch out! यहाँ पे नॉक। Watch out! Marked a location. इधर है। Watch out! या यहाँ पे घूम मत। नंबर आने को लगेगा। आ जाओ यार चलो। ऑफलाइन तो हो गया। बहुत है। चलो चलो दोनों। आजा जान। यार जोन आ गया। निकलो निकलो ये तो वो रह गया ना ऑफलाइन है।
फ्यूल कम है, गाड़ी चेंज कर दे। आगे बंदा ओह यार, कवर में रहो, कवर में। पीछे या फायर फायर से मारते रहो, नहीं तो फिनिश कर देगा। लेफ्ट पे आ गया, लेफ्ट वाली साइड पे है। नंबर 4 लेफ्ट साइड पे, हाउस की लेफ्ट साइड पे खड़ा है, फायर वाली साइड पे। Thank you. ओ यार फिर ले गया यार, नेट लग गया उसका। इधर आ। एक और आ रहा है उसका। Marked a vehicle. ये Watch out! Watch out! Watch Thank out! ओ यार ले गया। मेरे साथ क्या सीन हो रहा है? एक काम करो, स्मोक Thank वगैरह you. यहीं पे फेंकते हैं, चलते हैं। Help! पीछे भी आए खड़े हैं बंदे। Enemies ahead! ब्रो पीछे भी आए। Thank you. Watch out! यहाँ पे Watch out! इधर गाड़ी लेके आ रहा है वो। सबके पीछे खड़ा है। गाड़ी आ रहा है इधर, गाड़ी के पास।
छोटे वाले किधर गए? We're the best. Victory belongs to us.